हेलो दोस्तों, आज हम ट्रेवल करने वाले हैं विथ रॉयल इनफील्ड हिमालय। जो आप देख रहे हैं, हम जा रहे हैं सीकर से गोरिया। गोरिया से जाएंगे हम जो शाकंबरी का रास्ता है पहाड़ों से होते हुए, उसके बाद उदयपुरवाटी, और उदयपुरवाटी से हम जाएंगे वापस सीकर। तो इस ब्यूटीफुल ट्रैक जो टूर है उसका आनंद लीजिए। बाइक के द्वारा हम राइड करने वाले हैं और आपको ज़बरदस्त मज़ा आने वाला है। हमारे साथ वीडियो में बने रहिए, आपको बहुत ही अच्छे शानदार शॉट्स मिलने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, पहला मेरा ब्रेक यहाँ पे है शोभ के पास। जो हम गोरिया से शाकंबरी जाते हैं टपकेश्वर वाले रास्ते पे, तो शोभ गांव के पास मैं हूँ और ये जगह मुझे बहुत ही पसंद है, पहले से पसंद है। और जो टपकेश्वर का आपने वीडियो देखा था उसमें भी मैंने यहाँ का कुछ आपको व्यू दिखाया था। मैं ये क्यों प्रीफर करता हूँ, अभी तो देखिए थोड़ा दोपहर हो रही है, लेकिन फिर भी आप यहाँ का नज़ारा देखिए, कितना ब्यूटीफुल पहाड़ों के बीच में आपको बहुत ही शानदार नज़ारा दिखाई दे रहा है। तो यह है दोस्तों सेकंड मोस्ट अवेसम डेस्टिनेशन इस रूट की, जो हम जा रहे हैं गोरिया से शाकंबरी और उदयपुरवाटी। तो यह है टपकेश्वर धाम, जहां हम ट्रैकिंग कर चुके हैं। 9 घंटे की हमारी ट्रैकिंग था, उसका वीडियो आपको मिल जाएगा अलग से आई बटन पे और डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया हुआ है। तो अब इस पहाड़ी का ये ब्यूटीफुल नज़ारा देखिए, बहुत ऊंचाई पे है, आपको दिख रहा होगा। ये छोटी सी पहाड़ी है लेकिन बहुत ऊंची पहाड़ियाँ हैं। मेरी सबसे फेवरेट सेकंड डेस्टिनेशन इस रूट की, जो शोभ के बाद में आती है, टपकेश्वर धाम। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं बहुत ही ब्यूटीफुल लोकेशन, पहाड़ियों के बीच, बहुत ही शानदार। और बारिश के दिनों में तो यहाँ का जो क्लाइमेट है वो शानदार होता है और आप बहुत ही मज़े कर सकते हैं।
मैं हूँ इस रूट की 5th मोस्ट ब्यूटीफुल लोकेशन पे। वैसे ये लोकेशन मेरे लिए थोड़ी सी बुरी घटनाओं से जुड़ी हुई है, लेकिन फिर भी मैं बताना चाहूँगा। सबसे पहली लोकेशन थी वो शोभ के पास थी, जो मैंने आपको मिट्टी के टीले दिखाए। उसके बाद में टपकेश्वर धाम था। टपकेश्वर धाम से जिसे आप निकलते हैं पहाड़ियों में ऊपर चढ़ने के लिए, जब भगोगा आता है उससे पहले वो जो पहाड़ियों पे आती है रूट जो आपको दिखाया, वो 3rd लोकेशन। उसके बाद में 4th लोकेशन थी बगोगा से आगे निकलने के बाद दोबारा आप सकंदरी की तरफ ढलते हैं तो वहाँ पे बीच में पहाड़ियों में ये लोकेशन आती है। आप देख रहे हो कि यहाँ का मैंने आपको सिनेमैटिक व्यू लास्ट में जो दिखाया था। और उसके बाद में जो 5th लोकेशन है वो है यहाँ। आप देख रहे हैं जैसे आप नीचे उतरते हैं तो इधर से ये रास्ता जाता है अंदर नाला नागकुंड के लिए। और ये लोकेशन आगे एक झरना है और बहुत पुराना है। वहाँ पे मैं 2-3 बार गया हूँ घूमने के लिए। एक बार मैंने मेरे दोस्त को भी खोया है, वो पानी में डूब के एक्सपायर हो गए थे। तो मैं किसी को रिकमेंड नहीं करूँगा उस जगह जाने की। जाइए, फ़ोटो खिंचाइए, दूर से खिंचाइए, पानी में नहीं जाइए, क्योंकि इस पानी का अंदाज़ा नहीं है आपको कितना गहरा हो सकता है। 25 फीट से भी ज़्यादा गहरा है और उसमें जड़ें हैं, उसमें पत्थर है, तो उसमें समस्या क्रिएट हो सकती है। लेकिन फिर भी ओवरऑल ये बहुत ही ब्यूटीफुल लोकेशन है। तो अब हम चलते हैं शाकंभरी। दोस्तों इस रूट की 7th मोस्ट ब्यूटीफुल लोकेशन कोट बांध पे हम हैं और यहाँ का ब्यूटीफुल नज़ारा देखिए मेरे पीछे। अभी भी इसमें बहुत ही पर्याप्त मात्रा में पानी है और आप देखिए कितना ब्यूटीफुल नज़ारा है। थोड़ा धूप तेज़ है लेकिन फिर भी आपको ग्रीनरी और यहाँ की ब्यूटी आपको देखने को मिल रही है। बहुत ही शानदार नज़ारा है। यहाँ पे कई बार बॉलीवुड की मूवी की कुछ क्लिपिंग शूट हुई है, कुछ पार्ट शूट हुए हैं, जैसे जब वी मेट का हमने सुना यहाँ पे शूट हुई थी। और देखिए मेरे पीछे कितना ब्यूटीफुल अरावली की जो पहाड़ियाँ हैं, जो शानदार लोकेशन है। ये उदयपुरवाटी से ज़्यादा दूर नहीं है, लगभग 13-14 किलोमीटर की दूरी पे है। वैसे आप सीकर से आते हैं तो गोरिया और टपकेश्वर और शोभ आते हुए आप शाकंभरी से इधर फिर उदयपुरवाटी की तरफ चलते हैं तो आपको बीच में आता है। तो इस व्यू का आप आनंद लीजिए सिनेमैटिक शॉट के साथ में।
दोस्तों फाइनली मैं पहुंच चुका हूं सीकर। हमने रूट स्टार्ट किया गोरिया से होते हुए, हम गए शाकंभरी और शाकंभरी से हम उदयपुरवाटी आए। उदयपुरवाटी से होते हुए हम नवलगढ़ रोड होते हुए हम सीकर एंट्री के। बीच में हमने खूबसूरत लोकेशन देखी। इसमें 2-3 अच्छी लोकेशन और थी, जैसे कि लोहागढ़, बरखंडी और साथ में रघुनाथगढ़। वो आपको नहीं दिखा पाए, वो हमारा अलग से वीडियो आपको मिल जाएगा। रघुनाथगढ़ का हमने ऑलरेडी वीडियो शूट करके डाल रखा है, वो आप देखिए। आई बटन पर क्लिक कीजिए और डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको दिया हुआ है। और ऐसे ही शानदार वीडियो आपके लिए लेके आते रहेंगे। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को क्लिक कीजिए, जिससे कि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। इसी के साथ वीडियो एंड करते हैं। बाय बाय।